बूढ़े आदमी को नदी में सोने का टुकड़ा मिला। वो खुशी खुशी उसे अपने कुत्ते को दिखाने लगा, लेकिन उसे क्या पता था कि कुत्ते के पास इससे भी बड़ा सरप्राइज है। कुत्ते ने पानी में से उससे भी बड़ा सोने का टुकड़ा निकाला और मालिक को दिखाना चाहा, लेकिन बूढ़े ने ध्यान ही नहीं दिया। कुत्ते को ये सोना वोना निकालना अब बोरिंग लगने लगा था। उसे अब कुछ रोमांच चाहिए था। एक दिन उसने देखा कि भेड़िए जैसा कोई जानवर जंगल की तरफ भागा। कुत्ते की आंखों में चमक आ गई। मालिक ने भी समझ लिया कि कुत्ते को ये बहुत इंटरेस्टिंग लग रहा है, तो उसने उसे जाने दिया। कुत्ते ने नदी पार करके जंगल में भेड़िए के पीछे पीछे भागा, लेकिन रास्ते में उसका सामना हुआ एक बड़े से भूरा भालू से। भालू गुस्से में दहाड़ने लगा। कुत्ते ने सोचा पंगा क्यों लेना और चुपचाप पीछे हट गया। फिर दोबारा भेड़िए के पीछे दौड़ पड़ा। थोड़ा आगे जाकर उसे एक सफेद रंग की खूबसूरत भेड़िया मादा दिखी। कुत्ते ने प्यार से उसके करीब जाने की कोशिश की,